हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका सरल उपाय इजी टिप्स चैनल में। सर्दी जुकाम से राहत पाने के 5 घरेलू उपाय। मौसम बदलने के साथ सर्दी या जुकाम का होना एक आम बात है। वातावरण में मौजूद वायरस बदलते मौसम में काफी सक्रिय हो जाते हैं, जिसके कारण हमें सर्दी जुकाम जैसी परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। कई बार बदलते मौसम के कारण हमारा शरीर वातावरण में हो रहे बदलाव को नहीं झेल पाता, इसलिए हमें सर्दी खांसी जैसी बीमारियां हो जाती हैं। सर्दी जुकाम की इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आज हम आपको कुछ ऐसे आसान टिप्स बताने जा रहे हैं, जिनकी मदद से आप सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों से जल्द ही छुटकारा पा सकते हैं। नींबू और शहद का प्रयोग। शहद और नींबू के प्रयोग से आप जल्द ही सर्दी और जुकाम से राहत पा सकते हैं। 1 चम्मच नींबू के रस में 2 चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को 1 गिलास गुनगुने पानी या फिर गर्म दूध में मिलाकर पी लें। इसे पीने से सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। लहसुन का प्रयोग। लहसुन में एलिसिन नामक एक रसायन पाया जाता है, जो अनेक बीमारियों से लड़ने में मददगार होता है। एक लहसुन की कुछ कलियां लेकर घी में भूनकर खाने से जल्द ही सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। इसका उपयोग दिन में 2 से 3 बार करने से जुकाम ठीक हो जाता है। तुलसी पत्ता और अदरक का प्रयोग। अदरक और तुलसी का प्रयोग सर्दी जुकाम को जल्दी ठीक करने के लिए लाभकारी और चमत्कारी इलाज माना जाता है। अदरक और तुलसी के सेवन से सर्दी जुकाम से जल्दी ही राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी लें। अब इसमें कुछ तुलसी के पत्ते और एक छोटा टुकड़ा अदरक का डालें। अब कुछ देर तक इसे उबाल लें और काढ़ा बना लें। जब इसका पानी आधा रह जाए तो इसे पी लें। इसके सेवन से सर्दी जुकाम से जल्दी ही छुटकारा मिलता है। चाय, शहद और नींबू का प्रयोग। यदि आप जल्द ही सर्दी जुकाम की समस्या से राहत पाना चाहते हैं, तो जब भी आप चाय पिए तो चाय में कुछ बूंदें शहद और नींबू की डाल लें। शहद से खांसी में राहत मिलती है और नींबू से गले में होने वाले दर्द से आराम मिलता है। दूध और हल्दी का प्रयोग। हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो हमें सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम से जल्दी ही राहत मिलती है। इस विधि का प्रयोग बच्चों तथा बड़ों दोनों के लिए उपयोगी होता है। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल सरल उपाय इजी टिप्स को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।